आज बात करते हैं पैनल्स की फैब्रिकेशन फ्लेक्सिबिलिटी और कंक्रीट फिनिश क्वालिटी के बारे में। नोवा पैनल्स स्टैंडर्डाइज साइजेस में मिलते हैं, लेकिन स्पेसिफिक प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स के लिए कस्टमाइज किया जा सकता है। और जब फिनिश की बात हो तो एक्सपेक्ट करें एकदम स्मूथ सरफेस, लीकेज या अंडुलेशंस बिल्कुल नहीं होती हैं। प्लास्टिक के लो सरफेस टेंशन के कारण इतनी स्मूथ फिनिश मिलती है कि प्लास्टरिंग की जरूरत ही नहीं पड़ती। टाइम और लेबर दोनों की बचत, कस्टमाइजेबल एज पर रिक्वायरमेंट और स्मूथ फिनिश, यही है नोवा फोमवर्क का क्वालिटी एश्योरेंस। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे ऑन साइट ट्रेनिंग के बारे में। स्टे कनेक्टेड।